सो गाइस बजाज के शोरूम के बाहर पहुंच गया हूँ और इसमें इशू क्या हुआ है अभी ये देखो, अभी खाली 1200 किलोमीटर ही चली है। और हुआ क्या है इसमें ना, मेरे ख्याल से ना यहाँ से इंजन से आवाज़ आ रही है। मैं आपको अभी एक बार सुनाता हूँ, 1 मिनट रुको। ये देखना एक बार ध्यान से, इसमें ना मेरे ख्याल से टाइमिंग चेन का इशू है शायद, क्योंकि मैंने भी खींच दी थी, थोड़ी भगाई मैंने, तो टाइमिंग चेन का इशू लगा। तो एक बार चेक करा लेता हूँ, क्योंकि ना बहुत गंदी से आवाज़ आ रही है। और अगर कुछ और इशू होगा तो देखता हूँ, क्योंकि और तो कुछ होना नहीं चाहिए। 1200 किलोमीटर ही चली अभी तक। बाकी मेरे को तो उसी की लग रही है, टैबलेट की लग रही है, या तो टाइमिंग चेन की होगी। एक बार अंदर चेक कराता हूँ, फिर आपको बताता हूँ क्या इशू हुआ था इसमें।